पे कॉपर के टांके का इस्तेमाल होता है, क्योंकि हम कॉपर का पाइप इस्तेमाल कर रहे हैं। तो इसी तरीके से बाकी थोड़ा सा जो मोटा पाइप है इसके लिए थोड़ी सी फ्लेयर को हमें जो है हीट को थोड़ा सा तेज करना पड़ेगा, यानी कि थोड़ा सा हीट हाई प्रेशर पे ये टांका लगेगा और जब ये सही पाइप गर्म हो जाएगा आपको नजर आएगा, फिर हम इसके साथ जो है टांका इस्तेमाल करेंगे। तो ये कॉपर रॉड जो होते हैं वो इसके अंदर थोड़ी सी फ्लक्स भी होती है जो कि इसके साथ जो अटैच हो जाती है, जैसा कि भी आप देख सकते हैं गर्म हो रहा है और साथ साथ हम इसके जो टांका देंगे, जैसे हम टांका देंगे तो ये पिघल के उस फ्लेयर के अंदर चला जाएगा। तो इस पाइप को हमने अच्छे तरीके से चारों तरफ से अच्छे तरीके से हीट करना और थोड़ा सा इसको जो हमें टार्च को थोड़ा सा हाई प्रेशर पे रखना पड़ेगा, और जैसे ही हम इसको जो है करेंगे हीट करेंगे तो ऊपर से जितना भी टांका होगा वो पिघल के नीचे आएगा और फ्लेयर के साथ अटैच हो जाएगा। तो अच्छे तरीके से इसका जो हमने टांका लगा देना है, यहाँ पे अभी आपके सामने होगा कि बड़ा बेहतरीन किस्म का ये जो है हमारा जो है टांका लग चुका है। इसी तरीके से अब हमने पतले पाइप का इस्तेमाल करते हुए इसी फ्लेयर के ऊपर यानी कि 1/4 के फ्लेयर के ऊपर रखना है। यहाँ पे अभी हमें जो है हीट को थोड़ा सा ज्यादा तेज करने की जरूरत नहीं है।